तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। घर से निकलते ही देखा तो रोड पे पानी लग चुका था। पूरा सा बारिश में मेरे यहाँ रोड पे पानी लग जाता है। यहाँ बस कागजों में विकास होता है। आसपास के गांव का भी यही कहानी है। इतना कीचड़ है कि आने जाने वालों को बहुत कठिनाई होती है। अगर कोई गिर गया या कुछ हो गया तो इसका जिम्मेवार कौन होगा। वोटिंग से पहले बहुत बड़े बड़े दावे होते हैं। वोटिंग के बाद घर से निकलना बंद हो जाता है। हम लोग जा रहे थे क्लास क्लास करके हम लोग चले जाते हैं थोड़ा नाश्ता वास्ता करने। नाश्ता वास्ता करने के बाद हम लोग निकल जाते हैं घर के लिए। टैक्स लेने में सरकार आगे रहती है और काम करने में बहुत पीछे है। वीडियो अच्छा लगा तो आप लोग जाकर फॉलो कर लो।